तो दोस्तों आइए देखते हैं कि सॉन्ग बर्ड का जो मैंने स्पीकर परचेज़ किया था वो काम कैसा कर रहा है। और एकदम मैंने अभी लोकल प्लेयर के साथ उसका टेस्टिंग के लिए मैंने एक बार अपने कार में लगा के देखा है। मेरे इन लोकल प्लेयर में सॉन्ग बर्ड के जो स्पीकर्स हैं वो वर्क कैसे कर रहा है। तो आइए चलते हैं एक बार सॉन्ग बर्ड के स्पीकर की तरफ, उसके साउंड क्वालिटी की तरफ। तो ये है मेरा लोकल प्लेयर जो साउंड बॉस, आई थिंक, एक मिनट में इसको आपको दिखाता हूँ जूम करके। ये साउंड बॉस के नाम से है। 1020 के अप्रॉक्स इसका प्राइस है। तो ये इसको मैं ऑन करता हूँ अभी। एसी थोड़ा मैं कम कर देता हूँ अभी ताकि आप लोग को अच्छे से इसका साउंड सुनाई दे। तो मैंने एसी पूरा बंद कर दिया है। जस्ट मैं गाड़ी भी स्विच ऑफ कर देता हूँ। सॉरी, ये मैंने प्लेयर ऑन कर दिया है और मैं आप लोग को ले चलता हूँ साउंड बर्ड का जो मैंने स्पीकर परचेज था उस तरफ। तो फ्रेंड्स, ये हैं हमारे सॉन्ग बर्ड्स के स्पीकर्स जो कि दिखने में बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा दिख रहा है, जो दिखने में काफ़ी आकर्षक हैं, काफ़ी अट्रैक्टिव लुक है इनका। 3 वे स्पीकर है ये और जैसा कि आप देख पा रहे हैं बहुत ही अच्छा लुक लग रहा है इसका। मैं आपको वाइड एंगल में भी एक बार दिखा देता हूं दोनों एक साथ। मैं इसका आपको मैग्नेट भी दिखा देता हूं। एक मिनट, मैंने क्या इसको पीछे बूट में इंस्टॉल करवाया है, इसीलिए ये बूट खोलना पड़ेगा और मैं इसका मैग्नेट भी आपको दिखा देता हूं। तो फ्रेंड्स, आप इसका मैग्नेट देख रहे हैं मेरे सामने। इसका मैग्नेट भी कितना हैवी है और पीछे भी कितना अच्छा फिनिश है। मतलब कि बिल्ड क्वालिटी इतनी अच्छी आ रही है इसमें। सॉन्ग बर्ड के जो स्पीकर हैं हमारे 450 वाट्स के स्पीकर हैं ये, और इसकी बिल्ड क्वालिटी इतनी अच्छी है जो मैं आपको शायद दिखा पाऊँ। ये देखिए, इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। ये इसके दोनों के मैग्नेट्स हैं। वाओ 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 वाओ, अमेजिंग साउंड यार, अमेजिंग साउंड। मतलब कि मैं आपको बता नहीं सकता कि इतने कम बजट के प्लेयर में जो मेरा साउंड बॉस के नाम से लोकल प्लेयर है उसमें इतनी अच्छी साउंड क्वालिटी दे रहा है। साउंड बर्ड का जो स्पीकर है मेरा 6.9 का साइज़ है इसका और 450 वाट का है ये। मैंने 2 स्पीकर्स अभी रिसेंटली अपनी कार में इंस्टॉल किए हैं और बहुत अच्छा साउंड क्वालिटी दे रहा है। इतने यानी कि कम, इतने कि सस्ते वाले प्लेयर में, कार के प्लेयर में बहुत अच्छी साउंड क्वालिटी आ रही है इसकी। तो दोस्तों, मैं आपको वही चीज़ बताता हूँ जो मैं अपने ज़िंदगी में अनुभव करता हूँ। तो आशा करता हूँ कि आप लोग को ये वीडियो मेरा पसंद आएगा साउंड बर्ड के स्पीकर के रिव्यू के बारे में। तो थैंक्स फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो एंड गुड बाय। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
थैंक यू वेरी मच।